चूड़ियाँ चूड़ियाँ रंग बिरंगी सतरंगी कांच की चूड़ियाँ लो। गौरी अपनी टोकरी उठाए जंगल में चूड़ियाँ बेच रही थी। गौरी रुको रुको गौरी, मुझे लाल रंग की चूड़ियाँ दे जाओ। गौरी कभी रुकती है। तोती तोती, तेरे हरे पंखों में लाल रंग की चूड़ियाँ बहुत ही सुंदर लगेंगी। ये लो, मैंने लाल चूड़ियाँ इस डिब्बे में डाल दी हैं। हरियाली तोती गौरी कव्वी से चूड़ियों वाला डिब्बा लेकर घर चली जाती है और गौरी कव्वी आगे बढ़ती है। चूड़ियाँ चूड़ियाँ रंग बिरंगी चूड़ियाँ। घर जाकर जब हरियाली तोती डिब्बा खोलती है तो सारी ही चूड़ियाँ टूटी हुई थीं। उस काली कव्वी ने मेरे साथ धोखा किया है, ये तो सारी ही टूटी हुई चूड़ियाँ हैं। हरियाली, इसमें सारा दोष तुम्हारा है, तुम्हें चूड़ियाँ देखकर लेनी चाहिए थी। मैंने उस काली कव्वी का भरोसा किया, मैं अभी चिड़िया को जाकर बताती हूँ। मिठू जी। हरियाली तोती चिड़िया के पास जाती है। चिड़िया चिड़िया, मैंने उस काली कव्वी से चूड़ियाँ ली, मगर वो मुझे सारी ही टूटी हुई चूड़ियाँ दे गई है। कव्वी अब मानेगी तो नहीं, मगर फिर भी बात करके देखते हैं। गौरी, कहाँ है वो टूटी हुई चूड़ियाँ, कहाँ है? गौरी कभी घाटे का काम नहीं करती। वो टूटी हुई चूड़ियाँ डिब्बे में डालकर मैंने हरियाली तोती को बेच दी। अब आएगी, अब वो हरियाली तोती रोती हुई आएगी। मेरी चूड़ियाँ, मेरी चूड़ियाँ। हरियाली तोती भी चिड़िया को साथ लेकर पहुंच जाती है। अब बताओ बताओ हरियाली गौरी को। तुम बताओ चिड़िया। चिड़िया और तोती, अब ये ना कहना कि मैंने तोती को टूटी हुई चूड़ियाँ दे दी हैं। जब मैंने घर जाकर डिब्बा खोला तो चूड़ियाँ टूटी हुई थीं। गौरी, हरियाली सच बोल रही है। चुप कर जा तू चिड़िया, ज्यादा माना बन तोती की। डिब्बा खोल कर लेती, रास्ते में गिराकर चूड़ियाँ तोड़कर अब आ गई हो यहाँ मेरे पास। चल चल भाग यहाँ से। तुम झूठी हो काली कव्वी, तुम बहुत झूठी हो। ओए ओए तोती, चिड़िया, रोको रोको इसे। अगर इसने दोबारा मेरी गौरी पत्नी जी को काली कहा तो मैं इसे जान से मार दूंगा। नहीं नहीं कव्वे भैया, हम लड़ने थोड़ी आए हैं, हम तो बताने आए हैं गौरी कव्वी बहन को। चिड़िया और तोती चली जाती हैं। आई बड़ी, अगर वो चिड़िया दोबारा चूचू करती तो मैंने एक लगानी थी उसके। गौरी फिर से बाजार जाती है। चाचा जी, कुछ और टूटी हुई चूड़ियाँ हैं तो मुझे दे दो। गौरी, तुम ये टूटी हुई चूड़ियाँ क्या करती हो? मेरी बेटी खेलती है चाचा जी इन टूटी हुई चूड़ियों से। ध्यान से, कहीं चोट ना लग जाए तुम्हारी बेटी के, ये कांच घायल भी कर सकता है। गौरी टूटी हुई चूड़ियाँ लेकर चली जाती है और फिर से जंगल में चूड़ियाँ बेचने लगती है। चूड़ियाँ चूड़ियाँ रंग बिरंगी सतरंगी चूड़ियाँ, सुहागन वाली चूड़ियाँ लो चूड़ियाँ। कव्वी कव्वी, सुनो कव्वी। माही चील गौरी कव्वी को आवाज देती है, मगर गौरी को सुनाई नहीं देती। वो आगे गुजर जाती है। चील पास बैठी लूसी कबूतरी से कहती है, कबूतरी, ये लो पैसे और मुझे उस कव्वी से हरे रंग की चूड़ियाँ तो ला दो। चील दी, मैं अभी ला कर देती हूँ आपको। लूसी कबूतरी अपनी पड़ोसन से पैसे लेकर गौरी के पीछे जाती है। गौरी एक पेड़ पर बैठी हुई थी। कव्वी, ये लो पैसे और अच्छी अच्छी लाल और हरी चूड़ियाँ दे दो। गौरी कव्वी वो पैसे लेती है और वो टूटी हुई चूड़ियों का डिब्बा लूसी कबूतरी को दे देती है। लो कबूतरी, मैंने चूड़ियाँ इस डिब्बे में डाल दी हैं, ध्यान से ले जाना, अब रास्ते में तोड़ न देना। लूसी वो टूटी हुई चूड़ियों वाला डिब्बा ले जाती है। जब माही चील वो डिब्बा खोलती है तो कबूतरी से कहती है, लूसी लूसी कबूतरी, डिब्बे में तो सारी चूड़ियाँ टूटी हुई हैं। धोखा, उस काली कव्वी ने धोखा दिया है, मैं अभी जाकर पूछती हूँ उसे। कबूतरी जाती है। गौरी गौरी, तुमने मुझे टूटी हुई चूड़ियाँ दी हैं, मेरे पैसे मुझे वापस दो। एक थप्पड़ मारकर तेरी चोंच तोड़ दूंगी। चल चल भाग यहाँ से। गौरी कहते हैं मुझे, मैं सामान वापस नहीं करती। पीछे से माही चील भी आ जाती है। काली कव्वी, वो चूड़ियाँ मैंने मंगवाई थी लूसी से और तू मुझे धोखा देती है। चील जी, सॉरी सॉरी, मैं समझी वो चूड़ियाँ इस कबूतरी की हैं, बताया भी तो नहीं इस गंदी आंखों वाली ने मुझे। मगर चील गुस्से में आ जाती है और गौरी कव्वी को मारने लगती है। सॉरी सॉरी, मैं फिर किसी को धोखा नहीं दूंगी। मारो मारो, इसे और मारो चील जी, इस काली ने कल मेरे साथ भी ऐसा ही किया था।
फिर चील गोरी कव्वी की चूड़ियों वाली टोकरी उठाकर नदी में फेंक दी। कालू कौवा छोटा सा था जब उसके पिता को कुछ उल्लुओं ने मार दिया था। तब से लेकर अब तक कालू कौवे का पालन पोषण उसकी माँ ने अकेले ही किया था। कालू कौवे की माँ उससे बहुत प्यार करती थी, मगर कालू कौवा एक नंबर का हरामी था। वह अपनी माँ को हमेशा तंग करता, ना कहना मानता और ना ही कोई काम करता था। कालू बेटा उठ जाओ, कल से सोई हुई हो, जाओ और मुझे मंडी से आलू ला दो। माँ कभी तो जी भर के सो लेने दिया करो, हमेशा मेरे पीछे ही पड़ी रहती हो। ऐसे बुड़बुड़ाता हुआ कालू कौवा उठता है और अपनी माँ से पैसे लेकर आलू लेने चला जाता है। आलू तो क्या लेने थे, वह नदी के पास जाता है और एक पेड़ के नीचे लेट जाता है। बहुत नींद आ रही है, थोड़ा सो लेता हूँ। कौवा सो जाता है और उसकी माँ शाम तक अपने घर के बाहर बैठी अपने बेटे की राह देखती रहती है। चिड़िया, मेरे बेटे कालू को कहीं देखा है? माँ जी, वो नदी के पास सोया हुआ है। वो फिर सो गया। बेटी, मेरा एक काम करो, वापस जाते हुए उसे जगा देना। उसे कहना कि उसकी माँ उसे बुला रही है। चिड़िया जब घर जाती है तो वापसी पर कालू कौवे को जगा देती है। कालू, कालू उठो, उठो, तुम्हारी माँ तुम्हें बुला रही है, जल्दी जाओ घर। मेरी माँ तो पागल है, जाओ चिड़िया तुम यहाँ से, सारी नींद खराब कर दी मेरी। चिड़िया चली जाती है और कालू कौवा फिर से सो जाता है। शाम के बाद कालू कौवा घर चला जाता है। कालू बेटा, आलू कहाँ है? कालू कौवा तो भूल ही गया था कि वो तो घर से आलू लेने गया था, इसलिए वो अपनी माँ से हर रोज की तरह एक नया झूठ बोलता है। माँ जब मैं घर से निकला तो मुझे रास्ते में एक बहुत ही गरीब पक्षी मिल गया, मैंने वो पैसे उसे दे दिए। अच्छा किया ना माँ मैंने। अब मैं क्या सब्जी बनाऊंगी, घर में कुछ भी नहीं है। रहने दो माँ, मुझे भूख नहीं है। कौवे की माँ अब बूढ़ी हो गई थी, वो तो कोई कामकाज कर नहीं सकती थी और उसका जवान बेटा बहुत आलसी था। एक दिन माही चील कालू की माँ के पास आती है। बहन, मेरे बेटे की शादी है, आप जरूर आना, मुझे बहुत खुशी होगी। चील बहन, सच बताऊं तो मेरे पास ना ढंग के कपड़े हैं और ना जूता। शादी पर आऊंगी, कुछ पैसे तो लगेंगे ही। मेरा बेटा तो कुछ भी नहीं कमाता, इसलिए मैं आपकी खुशियों में शामिल नहीं हो सकती। माँ चील मौसी के बेटे की शादी पर अच्छा भोजन मिलेगा, चलो माँ चले। नहीं बेटा, मैं नहीं जाऊंगी शादी में। भोजन खाने की तो चिंता है, ये नहीं पता कि जाते हुए कुछ लेकर भी जाते हैं। ऐसे ही एक दिन कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था। रास्ते में एक पेड़ पर तोता बैठा रो रहा था। माँ, तू मुझे छोड़कर चली गई। माँ, अब तेरे बेटे के पास सब कुछ है, घर है, पैसे हैं, सब है, मगर माँ अब तू नहीं है। अगर तू होती तो ये सब देखकर बहुत खुश होती। कौवा ये सुनकर तोते के पास आता है। यार तोते, तू माँ के लिए रो रहा है क्या? हाँ कौवे, मेरी माँ नहीं है। तोते, मेरी माँ है, मगर मुझे माँ की जरूरत नहीं है। तुम ऐसा करो, मुझसे मेरी माँ ले लो। माँ ले लो? कोई अपनी माँ भी किसी को देता है क्या? मैं कौन सा मुफ्त में दूंगा तुझे, मुझे कुछ पैसे दो और मेरी माँ तुम ले लो। तुम्हें माँ मिल जाएगी और मुझे पैसे, दोनों का काम बन जाएगा। तोता मान जाता है और वो कुछ पैसे कालू कौवे को दे देता है और कौवा वहाँ से चला जाता है। माँ चल, मैं तुझे मेला दिखा कर लाता हूँ, दूसरे जंगल में मेला लगा हुआ है। अच्छा, मगर बेटा मेरे पास तो पैसे नहीं है। पैसे हैं मेरे पास, माँ तो चल मेरे साथ। फिर कालू कौवा अपनी माँ को तोते के घर ले जाता है। लो तोते, मेरी माँ तुम रख लो, अब मैं चलता हूँ। कहाँ चले बेटे? मगर कालू अपनी माँ की बात सुने बिना ही चला जाता है। माँ जी, शांत हो जाए, क्या आपको आपके बेटे ने बताया नहीं है कि वो आपको मुझे बेच गया है? ये सुनकर माँ हैरान हो जाती है। हाँ माँ, मैं अपनी माँ को याद करके रो रहा था कि कालू मेरे पास आया और कहा कि मैं उसकी माँ ले लूं।
कालू बेटा, मुझे तुमसे ये उम्मीद तो ना थी कि तुम अपनी माँ को ही बेच दोगे। फिर उस दिन के बाद तोता कालू कौवे की माँ को अपनी माँ समझने लगा। तोता कौवी माँ को रंग बिरंगे फल खाने को देता। माँ ये अंगूर खाइए। माँ आप ये फल खाकर सो जाएं और रात को अगर किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे आवाज दे देना। जीते रहो बेटा, बस एक बार कल मेरे कालू को मुझसे मिलवा देना। मेरा दिल बहुत उदास है अपने बेटे के बिना। दूसरे दिन तोता पूरे जंगल में कालू कौवे की खोज करता है, मगर उसे कहीं भी कालू कौवा दिखाई नहीं देता। बेटा मेरा कालू नहीं मिला क्या? माँ मैंने उसे हर जगह देखा, मगर वो मुझे पूरे जंगल में कहीं भी नहीं मिला। ठीक हो मेरा बेटा, मेरा दिल घबरा रहा है। वो माँ ना सोना चाहती थी, ना चांदी, ना फल, ना दाना। उसे तो केवल अपने बेटे कालू की ही चिंता थी, जो इतना बुरा था कि अपनी माँ को ही बेच गया था। फिर एक दिन तोता कालू कौवे को ढूंढ ही लेता है। कालू मेरे साथ चलो, माँ तुम्हें बुला रही है। वो ना सोना चाहती है, ना चांदी। मैं हर रोज तरह तरह के फल ला कर देता हूँ माँ को, मगर माँ खुश नहीं होती। वो हर समय तुझे ही पुकारती रहती है, ना रात सोती है ना दिन। मैंने माँ के साथ इतना बुरा व्यवहार किया, मैंने माँ बेच दी और माँ फिर भी मुझे ही याद करती है। ये कहते हुए कालू कौवा रोने लग जाता है। मेरे साथ चलो कालू। फिर तोता कालू को साथ लेकर अपने घर जाता है। अपने बेटे को देखकर कालू कौवे की माँ अपने बेटे से लिपट जाती है। कालू कौवे ये होती है माँ जो अपने बच्चों के हर गुनाह को भूल जाती है, हर गलती माफ कर देती है। कालू मेरे बेटे, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगती, मुझे कुछ ना देना, मगर फिर कभी मुझे छोड़ कर न जाना। मुझे माफ कर दो माँ, मुझे एहसास हो गया है। फिर कालू अपनी माँ को अपने